बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा टॉपिक है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। प्रायर टू डिस्कशन ऑफ द डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द मेंट बाय द डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। यू ऑल आर अवेयर द administrative law came into exist in 19th and 20th century after the concept of welfare state and after the industrialization and after the inventions and discoveries that taken place in the modern era, particularly after 18th and 19th century. The implication, the plentitude, particularizations and multifarious problem of the state has created a administrative law. First of all, we have defined what is the administrative law. Administrative law deal with second pillar of the state, which is called a executive. Administrative law mean which discuss the nature, powers, functions and limitation of executive. There are two categories of the executive. First categories of the executive is government. The meaning of the government is which creates a policies, which take a decision, which take a action, and decision action being implemented by the administrations. And our topic, our law, administrative law, mostly deal with the government officials or administrations. You all are aware the grade of the administrative official in Pakistan is grade 1 to 22, and administrative law dealt with the matter relating to the terms and condition of the administrative officials, which is called a bureaucracy, which is called a government machinery. So we have seen there are plenty of factors which created a administrative law. When we're talking about the administrative law mean the administrative law perform three type of function, that is called a trichotomy of the executive. Among them, the one is executive. Executive जो है वो तीन तरह के function perform करता है। नीम कानून साजी करता है, delegated legislation जो आज हमारा topic है, quasi judicial function perform करता है, purely administrative function perform करता है। तो delegated legislation जो है ये आज का हमारा जो है वो topic है। Look, if we have seen the mechanism of modern constitutional jurisprudence, we have seen today the parliament only make a basic infrastructure, make a only draw line of the constitution and legislation, only draw some principle of the constitution and law. Detail being discussed by the administrative authority or detail being discussed in the shape of delegated legislation by administrative authority. अब administrative authority जो है permission तो उसे parliament देता है. Permission is given by the statutory provision. Permission is given by the parliament. लेकिन डिटेलली जो है वो उसको डिस्कस जो है वो एग्जेक्टिव करता है, उसको एडमिनिस्ट्रेशन करती है. तो अब जो डिटेलली एग्जेक्टिव उसको डिस्कस करती है, उसको हम डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है वो कहते हैं. अब डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है इसको मुख्तलिफ नामों से जो है वो पुकारा जाता है. सब ऑर्डिनेट लेजिस्लेशन भी उसे कहते हैं, इन्फीरियर लेजिस्लेशन भी उसको कहते हैं, रूल मेकिंग अथॉरिटी भी उसको कहते हैं. तो इन नामों से जो है वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है वो उसको पुकारा जाता है.
Let's make the introduction of the delegated legislation. In all democratic countries in the present day world, only a relatively a small part of the total legislative output emanates directly from the legislature. अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म है कि पार्लियामेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो बुनियादी ढांचा जो है वो तरतीब देता है लेजिस्लेशन का, एंड मच मोर एक्सटेंसिव लॉ मेकिंग इज अंडरटेकन बाय द एग्जीक्यूटिव व्हिच इज नोन एज डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, और डिटेल जो है वो उसका फरीजा जो है वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का जो है वो एग्जीक्यूटिव जो है वो परफॉर्म करती है या डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के जरिए, बाकी जो है वो कानून साजी जो है वो की जाती है. तो दिस इज द स्पिरिट ऑफ द एज ऑफ 21st सेंचुरी वी वेयर वी आर लिविंग. व्हेन वी टॉकिंग अबाउट द मॉडर्न स्पिरिट ऑफ द एज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जुरिसप्रूडेंस, द मेजॉरिटी ऑफ लेजिस्लेशन बीइंग परफॉर्म्ड बाय द एग्जीक्यूटिव इन द शेप ऑफ डेलीगेटेड लेजिस्लेशन. अब जो डेलीगेटेड टर्म है ये किस तरह आजकल इस्तेमाल की जाती है. द टर्म डेलीगेटेड लेजिस्लेशन इज जनरली गिवन टू मीनिंग्स. आजकल जो है वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के दो तरह के मतलब हैं. पहला मतलब ये है द एक्सरसाइज बाय द सबऑर्डिनेट एजेंसी ऑफ द लेजिस्लेटिव पावर डेलीगेटेड टू इट बाय द लेजिस्लेचर. द सब्सिडरी रूल्स देमसेल्व्स व्हिच आर मेड बाय द सबऑर्डिनेट एजेंसी इन परसुएंस ऑफ द पावर एज डेलीगेटेड टू इट. देखिए पार्लियामेंट जो है वो पावर डेलीगेट करता है एग्जीक्यूटिव को. डेलीगेट किस तरह करता है, वो डेलीगेट करता है किसी इनेक्टेड लॉ के जरिए से, किसी स्टेच्यूटरी प्रोविजन के जरिए से, कि वो वक्तन फक्तन जो कानून साजी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी करती है सब्सिडरी लेजिस्लेशन जो है वो उसको डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है वो कहा जाता है. अब सालमन ने डेलीगेटेड लेजिस्लेशन को किस तरह से जो है वो डिफाइन किया है. सालमन ने डेलीगेटेड लेजिस्लेशन को कुछ इस तरह से डिफाइन किया है कि दैट विच प्रोसीड्स फ्रॉम एनी अथॉरिटी अदर देन द सॉवरेन पावर एंड इज देयरफॉर डिपेंडेंट फॉर इट्स कंटिन्यूड एग्जिस्टेंस एंड वैलिडिटी एंड ऑन सम सुपीरियर और सुप्रीम अथॉरिटी. यानी कि ऐसी कानून साजी जो किसी सुपीरियर के हुक्म से जो है वो सर अंजाम दी जाती है. सुपीरियर जो है वो हुक्म क्या है, वो सॉवरन है. अब सॉवरन क्या होता है, अथॉरिटी जिसके पास जो है वो लेजिस्लेशन के इख्तियारात होते हैं या मुल्क चलाने के इख्तियारात होते हैं उसको जो है वो हम सॉवरन कहते हैं. तो उसकी डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की वैलिडिटी जो है उसका तयन जो है वो पार्लियामेंट करता है कि ये कौन सी कानून साजी जो है वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी ने की है वो वैलिड है या वैलिड नहीं है, उसमें कोई शिकम है. तो उसका फैसला जो है वो पाकिस्तान में जहाँ पे रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होता है वहाँ पे दो तरह से, एक जो है वो जुडिशियल रिव्यू के जरिए जो है वो किया जाता है और दूसरे नंबर पर जो है वो खुद पार्लियामेंट भी उस पर जो है वो कंट्रोल कर सकता है. तो सालमन ने इसकी कंप्रिहेंसिव जो है वो डेफिनेशन की है कि ऐसी कानून साजी जो पार्लियामेंट के अलावा जो है वो सर अंजाम दे उसको हम डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है वो कहते हैं. आगे अब डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है, मिसाल के तौर पर मैं आपको तीन एग्जांपल देता हूँ कि इन अमूर को सर अंजाम देने के लिए डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है वो आज के दौर में बड़ी ही इम्पोर्टेंट है. जिस तरह ये तीन लॉज हैं, एक्ट्स हैं, लीगल प्रैक्टिशनर एंड बार काउंसिल एक्ट 1973. तो एडवोकेट्स जो रजिस्टर्ड होते हैं उनकी जो टर्म्स एंड कंडीशन के मैटर्स होते हैं उनको लाइसेंस जो जारी किए जाते हैं या उनके खिलाफ जो जो इंजबाती कार्रवाई जो है वो की जाती है, तो उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने का अख्तियार जो है वो बार काउंसिल के पास है, वो पंजाब बार काउंसिल के पास है या पाकिस्तान बार काउंसिल के पास होता है. तो रूल एंड रेगुलेशन बनाने का अख्तियार अगर पाकिस्तान और पंजाब बार काउंसिल को ना दिया जाए तो सही तरह जो है इस मामले को हैंडल नहीं किया जा सकता. इसी तरह इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉरपोरेशन जो है वो एक्ट जो है उसके तहत जो है वो इंडस्ट्री को चलाने का तरीकाकार जो है, देखिए जो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं वो इंडस्ट्री के मामले में एक्सपर्ट नहीं है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि कुछ जो टेक्निकल लोग हैं जिस तरह के ब्यूरोक्रेसी होती है उनको इख्तियार दिया जाए कि वक्तन फक्तन जो है
वो रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो बना सकें, तो इसके बगैर जो है वो इंडस्ट्रियल जो है वो प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया जा सकता। इसी तरह इंजीनियरिंग काउंसिल है जो अंडर सेक्शन 25 जो है, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल एक्ट 1976 जो है वो अपने फ़रज़ जो है वो सर अंजाम देती है, वो अपने फ़रज़ जो है वो सही तरह सर अंजाम नहीं दे सकती जब तक के वो उसको डेलीगेटिव लेजिस्लेशन यानी कि रूल एंड रेगुलेशन बनाने का इख्तियार जो है वो ना दिया जाए। इसी तरह इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के मामलात हैं, टैक्सेशन के मामलात हैं, इसी तरह जो है वो प्राइस कंट्रोल करने के मामलात हैं, क्वालिटी कंट्रोल करने के मामलात हैं, यानी कि वेट जो है उसको मेजरमेंट करने के मामलात हैं, इसी तरह बेशुमार मामलात हैं जिनके लिए जो है वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को नीम कानून साजी के इख्तियारात ना दिए जाएं, तो सही तरह एग्जीक्यूटिव जो है वो अपने फंक्शन जो है वो परफॉर्म नहीं कर सकती। इसलिए आजकल ये प्रोपोजिशन जो है वो डिस्कस की जाती है कि वी आर लिविंग इन द एज ऑफ ट्राइकॉटमी ऑफ एग्जीक्यूटिव। तो ट्राइकॉटमी ऑफ एग्जीक्यूटिव से मुराद है कि असल में आप सारे इख्तियारात, चाहे वो कानून साजी जिसको हम नीम कानून साजी कहते हैं, चाहे वो जुडिशियल हैं, चाहे वो प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन परफॉर्म करने के इख्तियारात हैं, वो सारे के सारे जो है वो आ चुके हैं एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के पास। तो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी यानी कि एग्जीक्यूटिव अपने फंक्शन परफॉर्म करेगी तो रियासत जो है वो अपने फंक्शन जो है वो सही तरह परफॉर्म करेगी। तो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है ये आज के दौर का एक बर्निंग क्वेश्चन है। इफ़ यू वांट टू अपीयर टू द कंपेटिटिव एग्जाम, इफ़ यू वांट टू अंडरस्टैंड द मॉडर्न मैकेनिज्म ऑफ द स्टेट, आपको जो है वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की डिटेल्स का जो है वो पता होना चाहिए। अब वो कौन से फैक्टर्स थे जिन्होंने डेलीगेटेड लेजिस्लेशन को जो है वो जन्म दिया, तो कुछ फैक्टर जो है वो हम डिस्कस करेंगे, फिर हम इसकी क्लासिफिकेशन की तरफ आ जाएंगे। पहला फैक्टर जो है वो है प्रेशर अपॉन द पार्लियामेंट्री टाइम। इफ पार्लियामेंट हैज वर्क डे एंड नाइट एंड डू अ लेजिस्लेशन ऑफ एवरी मैटर, यू नो द इम्प्लीकेशन एंड कम्प्लीकेशन एंड इंट्रिकेशन ऑफ द स्टेट हैज बीन एक्सपेंडेड, वेयर वी आर लिविंग ordinary persons or one person cannot comprehend the state matter. The state matter demanded our expertise. We are living in the age of professionalism. If parliament has performed their function in 24 hours, even they can't make a legislation about every matter. Secondly, there are not expert persons available in the parliament who make a legislation about technical matters like that we have discussed, import export matter, quality quantity control matters, matter belong to advocacy, engineering, medical, these are the technical matters, matter belong to discoveries and inventions, scientific matters, एटॉमिक मैटर्स, इस तरह के मैटर्स को डील करने के लिए जो है वो लाजमी था कि नीम कानून साजी के इख्तियारात जो हैं वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को, एक्सपर्ट लोगों को जो है वो दे दिए जाएं। तो पहला फैक्टर जो है वो ये है कि पार्लियामेंट जो है वो अपना फंक्शन पूरे सही तरीके से 24 घंटे भी कानून साजी करता तो परफॉर्म नहीं कर सकता था, इसलिए इस वक्त इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई कि जो है वो इख्तियारात नीम कानून साजी के जो है वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को। दूसरा, अभी जो हम डिस्कस कर रहे थे टेक्निकलिटीज ऑफ द सब्जेक्ट मैटर्स, अब पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिस तरह के पाकिस्तान में है, इंडिया में है, तो आपको पता है कि कितने एक्सपर्ट लोग जो हैं वो नेशनल असम्बली में जाते हैं, प्रोविंशियल असम्बली में जाते हैं या सेनेट में जाते हैं, वो बहुत कम एक्सपर्ट लोग होते हैं। उसकी वजह ये है कि एक्सपर्ट लोग जो होते हैं उनका तल्लक मिडिल क्लास से होता है, तो मिडिल क्लास के बहुत कम लोग जो हैं वो पार्लियामेंट में मुंतखब होकर जाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा लैक्यूना है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। तो टेक्निकल मैटर से डील करने के लिए ज़रूरी था कि डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का इख्तियार जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन को जो है वो दे दिया जाए। देखिए, अमेरिका में जो लोग मुंतखब होते हैं कांग्रेस के लिए, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट के लिए, वो प्योरली लेजिस्लेशन करने के लिए जाते हैं,
लेकिन उनकी भी ये प्रॉब्लम है कि टेक्निकल लोग वहां पे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट, हालांकि वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल एंड मोस्ट कॉम्पिटेंट इंस्टीट्यूशन ऑफ लेजिस्लेशन इन द वर्ल्ड जो अमेरिका का सेनेट है, तो उसके बावजूद वहां पे भी ये प्रॉब्लम जो है वो हमें नजर आते हैं। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में तो बहुत ज्यादा ये टेक्निकल प्रॉब्लम जो है वो नजर आते हैं। तो इसलिए नियम कानून साजी के इख्तियार जो हैं वो एग्जेक्टिव अथॉरिटी को देना जो है वो जरूरी था। स्टेट ऑफ एमरजेंसी, तो एमरजेंसी के बारे में आप जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में पढ़ चुके हैं कि देयर इज अ थ्री प्री रिक्विजिट्स, थ्री एसेंशियल्स फॉर द एमरजेंसी। नंबर वन, देयर शुड बी अ कैटास्ट्रॉफिक, नागहानी आफत आ जाए, ड्रॉट, अर्थक्वेक, देयर शुड बी अ वॉर, बेलिजरेंसी विद द अदर कंट्री, एंड देयर शुड बी अ सिविल वॉर, इंसर्रेक्शन एंड रिवोल्ट। तो ये एमरजेंसी के मामला। इसके अलावा एमरजेंसी के मामला आजकल जो है जिस तरह के डिजीज जो है, जिस तरह पेंडेमिक जो है वो COVID-19 पूरी दुनिया पे जो है वो आ चुका है, पाकिस्तान में भी आ चुका है, तो बड़े जो है वो क्रिटिकल सिचुएशन जो है वो बन चुकी है। तो इस तरह के एमरजेंसी के मामलात को डील करने के लिए इख्तियारात अगर एग्जेक्टिव अथॉरिटी को नियम कानून साजी के रूल रेगुलेशन बनाने के ना दिए जाएं, तो इन प्रॉब्लम से हम बिल्कुल जो है वो नबद आजमा नहीं हो सकते। खासकर जिस तरह ये कोरोना का जो है वो प्रॉब्लम हम दुनिया में देख रहे हैं, तो गवर्नमेंट को डे बाई डे स्टेप लेना पड़ते हैं। आप ये देखते हैं कि वो प्रेस ब्रीफ करती है, वो मीडिया टॉक करती है, प्राइम मिनिस्टर जो है वो जाना जो है वो आपके सामने आते हैं, तो उन्हें जो है वो डेली जो है वो एक्शन लेना पड़ते हैं, उन्हें फैसले करने पड़ते हैं, डिसीजन करने पड़ते हैं, मुख्तलिफ जो है वो पॉलिसीज जो है वो बनाना पड़ती हैं। अगर उनके पास डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के इख्तियार ना हो, यानी कि उन्हें मुख्तलिफ स्कीम बनानी पड़ती हैं, अब स्कीम बनाने के लिए आप जो है वो पार्लियामेंट से जो है वो अप्रूवल लें, तो पार्लियामेंट में आपकी अक्सरियत ही नहीं है, तो किस तरह से ये जिस तरह ये तरक्याती स्कीम शुरू किए, लोगों को जो है वो फंड्स डिस्ट्रीब्यूट किए, तो ये इसके लिए भी प्रॉपर लेजिस्लेशन की जरूरत होती थी पहले। लेकिन अब ये एग्जेक्टिव जो है वो नियम कानून साजी करके जो है इस तरह की मुख्तलिफ जो है वो स्कीम बनाती है, लोगों को बेशुमार जो है वो रिलीफ दी है गवर्नमेंट ने। तो ये मुमकिन नहीं था कि अगर उनके पास डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के इख्तियार ना होते तो वो इन मामलों को जो है वो नबद आजमा जो है वो हो सकते। आगे है नीड फॉर रेगुलेशन एंड कंट्रोल ऑफ द इकोनॉमिक इंटरप्राइज। वी आर लिविंग इन द एज ऑफ कैपिटलिज्म, वी आर लिविंग इन द एज ऑफ लेजर इकोनॉमी वेयर द कंपटीशन इज द फर्स्ट एसेंस ऑफ द इकोनॉमी। अब ये कंपेटिटिव इकोनॉमी में जो है, क्या है कंपेटिटिव इकोनॉमी के, आप एंटरप्रेन्योरशिप का लफ्ज सुनते हैं, इंटरप्राइज का लफ्ज सुनते हैं, आप जो है वो एसोसिएशन का लफ्ज सुनते हैं वगैरह वगैरह। इसके लिए प्राइवेट लोग जो हैं वो अपनी मर्जी से कारोबार करके जो है वो, जिसको हम प्राइवेटाइजेशन कहते हैं, उसके लिए जो है वो अपने जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो बनाते हैं। तो प्राइवेटाइजेशन के मामलात को डील करने के लिए जो है वो एग्जेक्टिव के पास नियम कानून साजी के इख्तियारात अगर नहीं होंगे तो प्राइवेटाइजेशन जो है ये एसन है, ये कैपिटल सिस्टम का एसन है, इसके बगैर सरमायादाराना सिस्टम जो है वो चलता नहीं है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि वक्तन फक्तन जो है वो गवर्नमेंट मॉडर्न ईरा में जो है वो प्राइवेटाइजेशन जो करती है, या मुख्तलिफ जो है वो लोग प्राइवेट जो है वो एसोसिएशन एंटरप्रेन्योरशिप वगैरह खोलते हैं, उनके इख्तियारात अगर हुकूमत को ना दिए जाए तो मौजूदा रियासत जो है वो नहीं चल सकती। तो ये फैक्टर थे जिन्होंने जो है वो नीम कानून साजी को जन्म दिया। अब क्लासिफिकेशन ऑफ डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है वो क्या है, उसमें सबसे पहले जो है वो रूल्स है। रूल्स द टर्म इंक्लूड्स डिफाइन इन द जनरल क्लॉजेज एक्ट 1897 एज मेक इन एक्सरसाइज ऑफ पावर कन्फर्ड बाय एनी इनेक्टमेंट। इसका तज़का जनरल क्लॉजेज एक्ट में किया गया 1897 में। रूल से मराद ऐसी कानून साजी है जिसकी परमिशन जो है इनेक्टेड लॉ के जरिए दी गई हो। पावर इज गिवन बाय द पार्लियामेंट बाय द इनेक्टेड लॉ बाय स्टैट्यूटरी प्रोविजन बाय द स्टैट्यूट। देन एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी क्रिएट अ लॉ दैट इज कॉल्ड अ रूल।
तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में जब हम रूल को डिस्कस करते हैं, रूल का लफ्ज जो है वो डिस्कस करते हैं, तो उससे मुराद ऐसी नियम कानून साजी है जिसकी परमिशन जो है वो एग्जेक्टिव ने दी होती है, लेकिन सॉरी जिसकी परमिशन जो है वो पार्लियामेंट ने दी होती है नीम कानून साजी के जरिए, उसको जो है वो हम रूल्स कहते हैं। आगे है रेगुलेशंस। इट्स मीन एन इंस्ट्रूमेंट बाय विच डिसीजन ऑर्डर एंड एक्ट ऑफ द गवर्नमेंट आर मेड नॉन टू पब्लिक। अब रेगुलेशन से लफ्जी मुराद ये है कि लॉ बीइंग पास बाय द पार्लियामेंट व्हेन कम इनटू एग्जिस्ट आर इम्प्लीमेंटेड, कब उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी उसको जो है वो रेगुलेशंस कहते हैं, या इससे मुराद ये है कि ऐसी दस्तावेजात या ऐसे फैसले या ऐसे ऑर्डर है जो हुकूमत जो है वो लोगों को जो है वो उनके बारे में बताती है, तो उसको भी हम रेगुलेशंस कहते हैं। हुकूमत भी डिसीजन करती है, एक्शन लेती है, हुकूमत भी ऑर्डर जो है वो जारी करती है, जब उनको पब्लिक करते हैं तो उसको भी रेगुलेशन, उसके लिए भी रेगुलेशन का लफ्ज जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। ऑर्डर्स थर्ड कैटेगरी या क्लासिफिकेशन जो है वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की जो है वो ऑर्डर्स हैं। द टर्म इज यूज्ड टू कवर वेरियस फॉर्म ऑफ लेजिस्लेटिव एंड क्वेज़ी जुडिशियल डिसीजन। जो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के तहत फैसले किए जाते हैं, फैसले कौन करता है, ये ट्राइब्यूनल के तौर पर जब फंक्शन परफॉर्म करते हैं या प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन जो है परफॉर्म किए जाते हैं, वो फैसले जो है उनको जो है वो ऑर्डर जो है वो कहा जाता है। बाय लॉज रूल्स मेकिंग बाय द सेमी गवर्नमेंट अथॉरिटीज, वो रूल्स जो सेमी गवर्नमेंट अथॉरिटीज जो है वो बनाती है उसको जो है वो बाय लॉज जो है वो कहा जाता है। सेमी ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन या सेमी गवर्नमेंट अथॉरिटी से मुराद ऐसी अथॉरिटी होती है जिसमें कुछ शेयर्स जो है वो गवर्नमेंट के होते हैं, कुछ जो है वो प्राइवेट जो है वो एसोसिएशन के होते हैं, दैट इज कॉल्ड अ सेमी ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन। जिस तरह की आजकल आप बैंक के सेक्टर है और बैंकिंग वगैरह है उनको जो है उन बैंक अपने आप को चलाने के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाता है उसको बाई लॉज जो है वो कहा जाता है। डायरेक्शन के लिए इंस्ट्रक्शन का लफ्ज भी इस्तेमाल किया जाता है। द टर्म डायरेक्शन आर डायरेक्टिव आर एक्सप्रेशंस ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव रूल्स मेकिंग अंडर द अथॉरिटी ऑफ लॉ। आप अक्सर सुनते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी कहती है कि हमें डायरेक्शन नहीं आई, हमें इंस्ट्रक्शन नहीं आई, हमें किसी ने जो है वो बताया नहीं है। तो डायरेक्शन जो है ये जब एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को एग्जेक्टिव की तरफ से जो है वो ऑर्डर आता है उसको उसके लिए डायरेक्शन का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, उसके लिए जो है वो इंस्ट्रक्शन का लफ्ज जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। स्कीम्स, दिस टर्म रिफर टू द सिचुएशन वेयर द लॉ अथोराइजेज द एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसी टू ले डाउन फ्रेमवर्क विद इन विच the detailed administrative action to proceed। देखिए स्कीम अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि मुख्तलिफ अवकात में गवर्नमेंट बेनज़ीर भुट्टो स्कीम, अभी ये जो है बेशुमार स्कीमें आप सुनते रहते हैं वो बनाती है, वो स्कीम जो बनाई जाती है उसकी स्कीम की जो फॉर्मेशन जो की जाती है वो भी एक डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की जो है वो किस्म है, वो भी एक डेलीगेटेड लेजिस्लेशन को मद्देनजर रख के जो है वो बनाई जाती है। तो स्कीम भी एक डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की किस्म है। अब जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं या डायरेक्शन होती हैं उनको जो है वो हुकूमत अगर कॉन्स्टिट्यूशंस की पावर से जो है वो इम्प्लीमेंट करती है तो फिर उनकी जो इम्प्लीमेंटेशन जो है वो मैंडेटरी होती है। अगर इंस्ट्रक्शन और डायरेक्शन हुकूमत अपनी तरफ से जारी करती है, हुकूमत अपनी तरफ से कब जारी करती है, हुकूमत अपनी तरफ से जारी करती है, आप सुनते होंगे कि गजट जो है हुकूमत ने जारी किया है, लेटर जो है वो जारी किया है, पंपलेट जो है वो जारी किया है, प्रेस नोट्स जो है वो जारी किया है, दीज आर ऑल काइंड ऑफ इंस्ट्रक्शन एंड डायरेक्शन, ये हुकूमत अपनी मर्जी से जो है वो जारी करती है। अब इनकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो मैंडेटरी नहीं होती, लेकिन मैंडेटरी ना होने से मुराद ये नहीं है
कि हुकूमत जो है वो इस पर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो नहीं करवाएगी, हुकूमत नहीं करती इम्प्लीमेंटेशन जो है वो। दो तरह की इंस्ट्रक्शन और डायरेक्शन होती है, एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑब्लिगेशन परफॉर्म करते हुए हुकूमत जो है वो जारी करती है, दूसरी इंस्ट्रक्शन और डायरेक्शन वो होती है जो हुकूमत जो है वो अपने फंक्शन परफॉर्म करने के लिए। आप किसी भी गवर्नमेंट के ऑफिस में चले जाएं, रेवेन्यू के ऑफिस में चले जाएं, डीपीओ के ऑफिस में चले जाएं, वो कहते हैं कि अभी हमें लेटर नहीं आया, हमें इसके बारे में जो है कोई इंस्ट्रक्शन नहीं आई, अभी कोई डायरेक्शन नहीं आई, हमें जो है कोई पंपलेट जो है वो जारी नहीं हुआ। तो ये हुकूमत जो है वो अपने काम सर अंजाम देने के लिए वक्तन फक्तन जो है वो नियम कानून साजी करती है, लेकिन ये इख्तियारत हुकूमत ने खुद जो है वो क्रिएट किए होते हैं, यानी कि हुकूमत भी एक अथॉरिटी होती है, वो अपने इख्तियारत को जो है वो क्रिएट कर सकती है। तो ये आज हमने डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की कुछ क्लासिफिकेशन को जो है वो डिस्कस किया, फर्दर इसकी जो है वो स्टडी जो है वो या डिस्कशन जो है वो नेक्स्ट जो है वो करेंगे। आज का लेक्चर जो है इतना ही। खुदा।